अस्सलाम वालेकुम, मैं गुलाम रसूल। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जिया टेक। जी हाँ दोस्तों, किसान भाइयों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। अगर आपको फ़ेज़ 1 में ट्रैक्टर नहीं मिला तो अभी आप फ़ेज़ 2 में ट्रैक्टर कैसे अप्लाई कर सकते हैं, किन लोगों को जो है ना ये ट्रैक्टर दिए जा रहे हैं, इसमें कितने ट्रैक्टर हैं। पहले फ़ेज़ में जो है ना 9500 ट्रैक्टर था, अभी दूसरा जो फ़ेज़ है इसमें 1000 ग्रीन ट्रैक्टर है। जी हाँ, पहले फ़ेज़ में जो है 10 लाख रुपए की सब्सिडी दी जा रही थी। अभी फ़ेज़ 2 में जो है ना आपको ट्रैक्टर बिल्कुल फ्री मिलने वाला है। और उसके अलावा 1000 ट्रैक्टर के साथ साथ 1000 लेज़र लैंड लेवल मशीन भी हैं, जो आपको वो भी बिल्कुल फ्री मिलेंगी। मैं अभी इस वीडियो में आपको मुकम्मल तरीका बताने वाला हूँ। इसकी दरखास्तें की जो वसूली है वो शुरू हो चुकी है। ऑनलाइन आप घर बैठे कैसे अप्लाई कर सकते हैं, कौन लोग हैं जो ऑनलाइन अप्लाई करेंगे और वो कौन लोग हैं जो जाके दफ्तर अप्लाई करेंगे। जी हाँ, तो एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। चलते हैं वीडियो की तरफ। इसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में लगा देता हूँ, आपने लिंक के ऊपर क्लिक करना है और आपके सामने फॉर्म खोलकर ओपन हो जाएगा। अच्छा, सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ की जानिब से ज़्यादा रकबे पर गंदम की काश्त करने वाले किसानों के लिए ट्रैक्टर और लेज़र लैंड लेवल के इनामात के लिए ऑनलाइन दरखास्तों का आगाज़। और नॉन कंप्यूटराइज्ड मौज़ाजात के काश्तकार अपनी दरखास्तें मुतलका डिप्टी डायरेक्टर ज़राअत तौसीक़ के दफ्तर में जमा करवाएँ। जी हाँ, जिनका मौज़ा जो है ना कंप्यूटराइज नहीं है वो जाके डिप्टी डायरेक्टर ज़राअत के ऑफिस जाके वहाँ पे दरख्वास्त अपनी जमा करवाएँ। जिनके कंप्यूटराइज हैं वो घर बैठे खुद ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। अच्छा, इसकी जो दरखास्तों की वसूली है वो 25 नवंबर से शुरू हो चुकी है और इसकी आखिरी जो तारीख है वो 15 दिसंबर है। ये 20 दिन है, इन 20 दिन के अंदर आपने जो है ना ये ग्रीन ट्रैक्टर के लिए अप्लाई करना है। 25 एकड़ से ज़्यादा ये जो 1000 ट्रैक्टर है कौन से किसानों को मिलेंगे, ये मैं अभी आपको बताता हूँ। 25 एकड़ से ज़्यादा रकबा पर गंदम काश्त करने वाले किसानों के लिए 1000 ग्रीन ट्रैक्टर की बजरिया कुरानंदाजी मुफ्त फराहमी। ऑनलाइन दरखास्तें जमा कराने के लिए ये जो है ना वेबसाइट दी गई है www.growwheat.punjab.gov.pk। और 12.5 एकड़ तक 25 एकड़ तक रकबे पर गंदम काश्त करने वाले किसानों के लिए 1000 लेज़र लैंड के लेवल्स की बजरिया कुरानंदाजी मुफ्त फराहमी। अच्छा, ये दो वेबसाइट दी गई हैं, एक ये वाली और दूसरी या महकमा ज़राअत की वेबसाइट जो है www.agripunjab.gov.pk, जो पहले आपने फ़ेज़ 1 में अप्लाई किया था। इसके अलावा अगर आपने मालूमात लेनी है तो इस नंबर के ऊपर आप कॉल करके भी उनसे बात कर सकते हैं। अच्छा, मैं अभी आपको इसका मुकम्मल तरीका बताता हूँ ऑनलाइन अप्लाई करने का। बहुत ही आसान तरीका है, छोटा सा फॉर्म है, आप अगर ख़ुद फिल कर सकते हैं तो आपकी दरख्वास्त जो है ना हुकूमत पंजाब को मसूल हो जाएगी। तो अच्छा, आपने आ जाना है गूगल क्रोम के ऊपर। यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे आपने लिखना है, वैसे ये वीडियो जो बंदा देख रहा है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर जो है ना मैंने लिंक लगा दिया, आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है ना इस तरह का इंटरफेस खोलकर सामने आ जाएगा। ये जो पहली वेबसाइट है आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद जो है ना इस तरह का इंटरफेस खोलकर सामने आएगा। तो ये राइट साइड पे लिखा हुआ है ग्रो वीट ऑनलाइन अप्लाई, यहाँ पे आपने क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह फॉर्म खुलकर ओपन हो जाएगा। एप्लीकेशन रिक्वेस्ट फॉर्म, शनाख्ती कार्ड नंबर, यहाँ पे देखें ये शनाख्ती कार्ड नंबर है, यहाँ पे आपने शनाख्ती कार्ड नंबर डाल देना है। उसके बाद फ़ोन नंबर डाल देना है। अच्छा, जो शनाख्ती कार्ड नंबर यहाँ पे डाल रहे हैं ना, उसी शनाख्ती कार्ड के ऊपर ये सिम होनी चाहिए, किसी और की सिम नहीं होनी चाहिए, और ये नंबर आपने ऑन रखना है। और अगर आप लेज़र लैंड मशीन के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो ये पहले के ऊपर टिक करेंगे। अगर आप ट्रैक्टर के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो इसके ऊपर अप्लाई करेंगे, टिक करेंगे। ये 12.5 टू 25 एकड़ तक रकबा होना गंदम होनी चाहिए मशीन के लिए, और 25 एकड़ से 50 एकड़ तक आपके पास गंदम होना चाहिए ट्रैक्टर अप्लाई करने के लिए। उसके बाद आपने ट्रैक्टर के ऊपर आप यहाँ पे देखें क्लिक करेंगे तो नीचे जो है ना ट्रैक्टर आ जाता है। अगर यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ तो लेज़र लैंड लेवल मशीन आ जाती है। तो मैं यहाँ पे ट्रैक्टर के ऊपर क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पे गंदम काश्त रकबा, गंदम काश्त
शुदा रकबा एकड़, यहाँ पे आपने उनको बताना है कितने एकड़ के ऊपर आपने गंदम लगाई हुई है। 20 एकड़ है, 25 एकड़ है, 30 एकड़ है, जितनी भी है यहाँ पे आपने लिखनी है। उसके बाद नीचे ये जो लिखा हुआ है आई एग्री टू टर्म एंड कंडीशन, इसके ऊपर क्लिक करने के बाद नीचे आ जाना है और यहाँ पे आपने ये कैप्चा डाल देना है। ये 14 + 5 19 हो गया। यहाँ पे कैप्चा डालेंगे तो नीचे सबमिट लिखा हुआ है, यहाँ सबमिट के ऊपर आपने क्लिक कर देना है तो आपकी दरख्वास्त जो है ना सबमिट हो जाएगी। तो जल्दी से मैं इसको फिल कर लेता हूँ और सबमिट करते हैं, देखते हैं। सबमिट पहले मैंने की है और तो उम्मीद करता हूँ मेरी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कीजिएगा। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।